आजकल बहुत से लोग इम्यूनिटी कमज़ोर होने, बार बार सर्दी खांसी होने या फिर पेट से जुड़ी समस्याओं से परेशान रहते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इन सब परेशानियों का समाधान हमारी रसोई में मौजूद एक साधारण सी चीज़ में छुपा हुआ है? जी हाँ, हम बात कर रहे हैं ड्राई जिंजर यानी सूखी अदरक, जिसे हिंदी में सौंठ भी कहा जाता है। अक्सर हम ताज़ी अदरक का इस्तेमाल तो करते हैं, लेकिन सूखी अदरक के फायदे बहुत कम लोग जानते हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो में ड्राई जिंजर के ज़बरदस्त फायदों को आसान भाषा में समझते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं कि ड्राई जिंजर आखिर होती क्या है। ड्राई जिंजर दरअसल ताज़ी अदरक को धूप या नियंत्रित तापमान में सुखाकर तैयार की जाती है। जब अदरक की नमी खत्म हो जाती है तो उसके अंदर मौजूद औषधीय गुण और ज्यादा कॉन्सेंट्रेट हो जाते हैं। आयुर्वेद में सौंठ को गर्म तासीर वाला तत्व माना गया है, जो पाचन शक्ति बढ़ाने, कफ को खत्म करने और शरीर की अंदरूनी सूजन को कम करने में मदद करता है। यही वजह है कि पुराने समय से सौंठ का इस्तेमाल काढ़ों, दवाओं और घरेलू नुस्खों में किया जाता रहा है। अब जानते हैं ड्राई जिंजर खाने के फायदे। सबसे पहले बात करते हैं पाचन तंत्र की। ड्राई जिंजर पेट के लिए किसी रामबाण से कम नहीं है। यह गैस, अपच, एसिडिटी और पेट फूलने की समस्या को कम करने में मदद करती है। जिन लोगों को खाना खाने के बाद भारीपन या जलन महसूस होती है, उनके लिए सौंठ बेहद फायदेमंद मानी जाती है। अब बात करते हैं जोड़ों के दर्द और सूजन की। जिन लोगों को गठिया, घुटनों में दर्द या मांसपेशियों में अकड़न की समस्या रहती है, उनके लिए ड्राई जिंजर काफ़ी राहत देने वाली हो सकती है। ये शरीर में सूजन को कम करने और ब्लड सर्कुलेशन को बेहतर बनाने में मदद करती है। अगर आपको सूखी खांसी या बलगम वाली खांसी रहती है, तो ड्राई जिंजर उसमें भी काफ़ी असरदार है। ये गले में जमी हुई कफ को पतला करके बाहर निकालने में मदद करती है, जिससे खांसी कम होती है। लगातार खांसने से होने वाली गले की खराश और जलन में भी सौंठ आराम देती है। इसे आप शहद, गर्म पानी या तुलसी के साथ ले सकते हैं। आज के समय में वजन बढ़ने की एक बड़ी वजह है स्लो मेटाबॉलिज्म और खराब पाचन। ड्राई जिंजर मेटाबॉलिज्म को तेज करती है, जिससे शरीर ज्यादा कैलोरी बर्न करता है। यह फैट को पचाने में मदद करती है और पेट में जमा टॉक्सिन्स को बाहर निकालने में सहायक होती है। इसके साथ साथ ये थकान को भी कम करती है और शरीर को अंदर से एक्टिव बनाती है। अब बात करते हैं कि ड्राई जिंजर का सेवन कैसे करें। आप ड्राई जिंजर पाउडर को शहद के साथ मिलाकर चाट सकते हैं। इससे गले की खराश और पुरानी खांसी में जल्दी राहत मिलती है। इसे आप चाय, काढ़ा, दाल या सब्जियों में मसाले के रूप में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा गुड़ के साथ सौंठ के लड्डू बनाकर खाना भी एक अच्छा विकल्प है। लेकिन ध्यान रखिए, हर चीज़ की तरह ड्राई जिंजर का सेवन भी संतुलन में करना ज़रूरी है। ज़्यादा मात्रा में सौंठ लेने से एसिडिटी या जलन की समस्या हो सकती है, खासकर उन लोगों में जिनकी तासीर पहले से ही गर्म होती है। इसलिए किसी भी घरेलू उपाय को अपनाने से पहले अपने शरीर की प्रकृति को समझना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको ड्राई जिंजर खाने के फायदे से जुड़ी यह जानकारी पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।